बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। फ्रेंड्स, इस इंजन की आवाज़ आपने सुनी। इस इंजन के अंदर बहुत ही ज़्यादा शोर है। ऐसे लग रहा है कि ये इंजन दोबारा से रीबिल्ड होगा, पर ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। ना तो इस इंजन के अंदर से केम गरारी की आवाज़ है, ना ही इस इंजन के अंदर कंडक्टिंग रॉड की आवाज़ है, ना ही इस इंजन के अंदर रॉकर पिन की आवाज़ है, ना ही इस इंजन के टैपर्स की आवाज़ है, ना ही पुश रॉड खराब। आखिर ये आवाज़ है किस चीज़ की? उसके लिए हमने टैपर्ड कवर के तीनों बोल्ट्स खोल के टैपर्ड कवर को इंजन से अलग किया। उसके बाद मैग्नेट को टॉप पोजीशन पे लेके आके हमने सबसे पहले इसके टैपर्ड्स की फ्री प्ले चेक की कि टैपर्ड्स ज़्यादा लूज तो नहीं है। तो आप देख सकते हैं टैपर्ड के अंदर कोई ख़ास प्ले नहीं है जिस हिसाब से आवाज़ आ रही है। तो फिर हमने फैसला किया कि हमने इसकी रॉकर पट्टी जो है, रॉकर प्लेट जिसे कहते हैं, वो हमने खोलनी है। उसके 3 अदद बोल्ट्स होते हैं। तीनों बोल्ट्स को आपने 12 mm की गोटी की मदद से खोल लेना है। जब आप इसकी रॉकर प्लेट को खोल लेंगे उसके बाद सामने आपको पुश रॉड नजर आएंगे। अगर जो पुश रॉड खराब हो तो तब भी ऐसी आवाज़ आती है, लेकिन इस बाइक के पुश रॉड बिल्कुल ठीक हैं। जो रॉकर प्लेट है, कस्टमर के मुताबिक इस प्लेट को उन्होंने रिपेयर भी करवाया है, लेकिन उसके बावजूद इस तरह का इंजन साउंड देता है। तो हमने क्या करना है कि हमने क्रॉनलीफान कंपनी की रॉकर प्लेट मिल जाती है जिसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और क्वालिटी के हिसाब से प्राइस इंतहाई मुनासिब होती है। अगर मजीद सस्ता परचेज करना चाह रहे हैं तो क्राउन ई शॉप पे जाएं। वहां पे आपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना है। कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज करना चाह रहे हैं, जो भी प्रोडक्ट आए उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक डिस्काउंट का ऑप्शन नजर आएगा। वहां पे आपने ऐड करना है हमारा कोड जो है PBR15 ऑफ। स्क्रीन पे भी आपको नजर आ रहा होगा। वो ऐड करेंगे तो आपको 15% डिस्काउंट मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में आप वो प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। क्रॉनलीफान कंपनी की रॉकर प्लेट को हमने इंजन के अंदर फिट कर दिया। ना तो हमने पुश रॉड को चेंज किया, ना केम गरारी चेंज की, कुछ भी चेंज नहीं किया। सबसे पहले हमने इसकी रॉकर प्लेट जो है उसको तब्दील कर दिया है। उसके बाद हमने चेक करना है इसकी आवाज़ कितनी बेहतर होती है या नहीं बेहतर होती, क्योंकि ये जो बाइक है होंडा CG 125 2009 मॉडल है, ओल्ड मॉडल बाइक है। डेफिनेटली एक से ज़्यादा आवाज़ें थी इंजन में, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ रॉकर प्लेट तब्दील करके इसकी टैपर्ड्स की एडजस्टमेंट करेंगे। मैग्नेट को टॉप पोजीशन पे लेके आना है आपने, फिर टैपर्ड्स की एडजस्टमेंट करनी है और इसके अंदर जो टैपर्ड्स की एडजस्टमेंट की फ्री प्ले होगी वो आपने 0.05 mm या उससे कम रखनी है, उससे ज़्यादा नहीं रखनी। रॉकर प्लेट फिट करने के बाद टैपर्ड्स की एडजस्टमेंट जब आप प्रॉपर कर लें तो उसके बाद आपने 1-2 किक्स लगानी है और फिर आपने टैपर्ड्स की फ्री प्ले चेक करनी है टॉप पोजीशन पे लेके आके। अगर आपको लगे कि टैपर्ड्स लूज हो गए हैं तो मजीद उनको टाइट कर लेना है, एडजस्ट कर लेना है। बहुत ज़्यादा टैपर टाइट करने से भी नुकसान होगा और बहुत ज़्यादा लूज करने से भी नुकसान होता है। उसके बाद बाइक को स्टार्ट कर लेना है। थोड़ी देर के लिए स्टार्ट करके आपने ऑयल पंप चेक करना है। जब ऑयल ऊपर आ जाए तो आपको पता चल जाएगा कि ऑयल पंप ठीक काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अक्सर औक़ात ऑयल पंप सही काम ना करे तो तभी ही ये रॉकर प्लेट जो है वो ख़राब होती है, सीज हो जाती है अंदर से ना, जिसकी वजह से आवाज़ आती है। तो इसका ऑयल पंप बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। रॉकर प्लेट तब्दील करके हमने टैपर्ड्स की एडजस्टमेंट दोबारा से फिर चेक की और टैपर्ड कवर ऊपर लगा के उसके तीनों बोल्ट्स को अच्छी तरह हमने टाइट कर दिया। अभी हम आपको इसके इंजन का साउंड फिर चेक करवाते हैं। जी तो फ्रेंड्स, आपने इस इंजन की आवाज़ अब चेक की, पहले भी आपने चेक की। इंजन का साउंड बहुत ही हद तक बेहतर हो चुका है। डेफिनेटली ओल्ड मॉडल बाइक है, एक से ज़्यादा आवाज़ें होती हैं, लेकिन इस तरह की आवाज़ के चक्कर में भी आपके मैकेनिक जो हैं आपकी बाइक का इंजन खुलवा सकते हैं। सिर्फ ये छोटा सा काम करने से आपका काफ़ी सारा मसला जो है वो ठीक हो सकता है और बहुत सारे पैसे भी बच सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।